नमस्कार, जय बिरसा, जय जोहार। अब वापस हम इंडिजिनियस पीपल ऑफ द ट्राइबल के चैनल को वापस चालू कर रहे हैं। आप लोग से हम वापस जुड़ रहे हैं और बेहतर से बेहतर कंटेंट लाने की कोशिश करेंगे, बेहतर से बेहतर विचार लाने की कोशिश करेंगे और बेहतर से बेहतर सामाजिक कार्यकर्ताओं के अनुभव भी आप लोगों तक हम पहुँचाने की कोशिश करेंगे। तो साथियों, आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हमको एक सपोर्ट मिले, आप तक सही विचार पहुँचे, सही जानकारी मिले और सही बातों का ज्ञान हो। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।